आप में हिम्मत है तो यह बताओ, इसे कट करने के बाद सेब निकलेगा या संतरा? जिनको लगता है इसके अंदर सेब निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में एस लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर संतरा है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में के लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ ये तो संतरा था जिसका जवाब सही। कमेंट कीजिए।